ईमान को बेच देने वाले नौजवान भी हैं, यहाँ सौदागर हैं ईमान के भी, यहाँ सौदागर हैं इज्जत के भी, यहाँ सौदागर हैं ज़मीर के भी, और यहाँ सौदागर हैं अल्लाह को लेने वाले भी, अल्लाह के रसूल को लेने वाले भी, अल्लाह के नाम पे मर मिटने वाले भी रहेंगे, अल्लाह के नाम को बेचने वाले भी रहेंगे, दीन का मजाक उड़ाने वाले भी रहेंगे, दीन पर कट मरने वाले भी रहेंगे, रिज़्क़ हलाल में सिसक सिसक के मर जाने वाले भी रहेंगे, और हराम से बंगले कोठियां बनाकर हवाओं में उड़कर समंदरों का सीना चीर कर और धरती पे जालिम मुतकब्बिर बनकर जिंदा रहने वाले भी रहेंगे।